Hey guys, good evening and welcome to the class. I hope all of you are doing well. Welcome to GoPrep Live Online Coaching. Now, today is a very sad plus day of learning. Why? It will be evident very soon. But we all have heard about one thing while we are preparing for various examinations. What is that one thing? Better, that one thing that we all have heard about is the nuclear bomb. हाल फिलहाल में न्यूज में भी बहुत सुनने में आया, न्यूक्लियर बॉम्ब्स, न्यूक्लियर वेपन्स किसके पास कितना है, राइट? सो अ लॉट ऑफ टॉक हैज बीन अबाउट न्यूक्लियर वेपन्स, सम लाइटली सम वेरी कॉन्शियसली, राइट? गिवन टू रीसेंट हैपनिंग्स जो अभी इंडिया में चल रही थी, कुछ बातें हो रही थी न्यूक्लियर वेपन्स की. सो टुडे बेटा इज अ वेरी ग्रेट डे टू अंडरस्टैंड कि न्यूक्लियर वेपन्स मजाक नहीं है, राइट? सो वेलकम टू GoPrep लाइव ऑनलाइन कोचिंग. दिस इज अ सेशन वेयर वी टॉक अबाउट वेरियस थिंग्स रिलेटेड विथ बोथ आर सीबीएसई एंड आउटसाइड वर्ल्ड, राइट? सो गाइज, बिफोर आई स्टार्ट, अपने सारे दोस्तों को शेयर जरूर करो ये सेशन. डू रिमेंबर टू लाइक एंड सब्सक्राइब टू द चैनल. अगर आप बेल आइकन पे हिट करते हैं, यू विल कीप ऑन गेटिंग दीज अपडेट्स कि कौन से सेशन कब होने वाले हैं, राइट? सो गाइज, on your screen you are seeing something. Can you tell me what it is? Do you know what it is? Come on, tell me what kya hai ye? What are these pictures? Who are these photographers? So beta, these are the pictures taken by George Karen and Charles Levy. The picture on your left is that of Hiroshima bombing, which happened this very day, 6th of August 1945, and the picture on your right is that of the atomic bombing in Nagasaki, again in Japan, which happened on August 9, 1945, 3 din baad. Menti hai kya? Beta, bilkul menti hai. Par beta, hum menti ke liye thodi na aate hain. Hum padhne, hum cheeze seekhne ke liye aate hain beta. Theek hai? So guys, today is famously and infamously celebrated as the Hiroshima Day, as a tribute to people who lost their lives to the culmination of World War. Aaj ke din World War ke end ka sabse bada step liya gaya tha. United States government decided to bomb two cities of Japan, that is Hiroshima and Nagasaki. Aaj ke din hi Hiroshima ki bombing hui thi, that is August 6th. That is why we are celebrating August. We celebrate every year, we celebrate August 6th as the Hiroshima Day. Let us talk a little bit about bomb. Beta, America, nations ke baare mein pehle thoda sa bombs ke baare mein baat karte hain. So beta, World War started in 1941, I presume, and it ended in 45. 4 saal lamba war. Millions of lives lost because of countries not willing to settle down. So to end the World War, beta, sare sites pe, you people of already, you people aap history padh kar aate ho, to aapko already pata hai ki World War mein bahut sare casualties hui, and casualties badhte hi ja rahi thi, aur war ko khatam karna zaruri tha. So that time even Hitler's army, that is Germany bhi न्यूक्लियर वेपन्स बनाने के फिराक में था. अमेरिका डिड इट बिफोर हैंड एंड इट सॉ द न्यूक्लियर बॉम्ब एज अ वे टू एंड द वॉर, क्योंकि नाउ कोई भी कंट्री वॉर को सस्टेन नहीं कर सकती थी. अगर गलत साइड जीत जाते तो आज जो हम और आप पढ़ रहे हैं, दैट वुड बी कंप्लीटली डिफरेंट. नाउ वी सी हिटलर एज अ विलन बिकॉज ही वॉज रॉन्ग. ही पर्सिक्यूटेड वेरियस पीपल इन हिज कंट्री. We know he was wrong, but imagine करो अगर जर्मनी जीत जाती तो they would be hailed as heroes. हम उनकी बताई बातों को सच मानते बेटा. That is why this was a necessary evil. Unfortunately, to end the war, इसका इस्तेमाल करना पड़ा. So August 6th को Hiroshima and Nagasaki was bombed on August 9th. कैजुअलिटीज की बात करें बेटा, हिरोशिमा में टोटल यू कैन सी 70,000 to 120,000 सिविलियंस वर किल्ड.
एंड नागासाकी की बात करें, सो 40,000 टू 80,000 किल्ड, बट मोर अबाउट जस्ट 150 सोल्जर्स. इट्स नॉट अ जस्ट नंबर, बट येस अ लेसर नंबर ऑफ मिलिट्री कैजुअलिटीज वर देयर. टोटल इफ यू सम अप द कैजुअलिटीज यू विल हैव अराउंड 120 टू 250,000 पीपल किल्ड बिकॉज ऑफ दिस अटैक, राइट बेटा? सो दिस वॉज ह्यूज, दिस वॉज अ ह्यूज डील. अब यामी पूछ रही है, सर आप SSTV भी पढ़ाते हैं? बेटा मैं इस चैप्टर को इसलिए डिस्कस कर रहा हूं बिकॉज दिस चैप्टर हैज बायोलॉजिकल सिग्निफिकेंस. दीज आर द पिक्चर्स ऑफ द टू बॉम्ब्स दैट वी यूज. ऑन द लेफ्ट बेटा इट इज द लिटिल बॉय. इस बॉम्ब का नाम दिया गया था लिटिल बॉय एंड इस बॉम्ब का नाम दिया गया था फैट मैन. एंड यू कैन ऑब्वियसली सी द डिफरेंस. व्हाई ओनली हिरोशिमा एंड नागासाकी? बेटा वेनेला, the impact that they wanted was very crucial. They wanted psychological impact. इसलिए before bombings US ने अपने प्लेन से millions of pamphlets बांटे थे. Pamphlets warning the Japanese population कि अगर जापान की government concede नहीं करती है तो US would use a very very deadly weapon. The whole Japanese population was warned about this beta. उनको वार्न किया गया था. पैम्पलेट्स हवा से मींस एरोप्लेन से ड्रॉप किए गए थे ऑल ओवर जापान टू सच एन एक्सटेंट दैट जापान में ये रूल निकाल दिया गया जिसके पास पैम्पलेट मिला उसको परसिक्यूट किया जाएगा, राइट? सो बेटा दैट वाज अ वेरी वेरी डार्क, दोज वर द वेरी डार्क डेज. सो लिटिल बॉय, आप केमिस्ट्री में पढ़ते हो रेडियो एक्टिव मेटल्स और रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स. यूरेनियम 235 was used in little boy. It was thoda sa less vigorous, whereas plutonium was used in fat man. Phir bhi hamar sabka manna hai that little boy could do more damage because it was dropped exactly at the place jahan pe plan kiya gaya tha, right? Beta menti hoga, obviously menti hoga beta. सो लिटिल बॉय को बेटा उसी जगह ड्रॉप किया गया था जहां स्ट्रेटेजिकली प्लान किया गया था, बट बिकॉज ऑफ सर्टेन फ्यूलिंग इश्यूज ये जो फैट मैन वाला बॉम्ब था इट कुडंट बी ड्रॉप एट द पोजीशन, राइट? सो दीज वर द टू बॉम्ब्स दैट वर यूज्ड. नाउ हु डिड ऑल ऑफ दिस? छोटा पैकेट बड़ा धमाका, यस काइंड ऑफ पूना, बट दिस धमाका इज नॉट समथिंग दैट वी वुड लाइक. बेटा रेडियो एक्टिविटी तब होता है जब कोई भी एलिमेंट खुद में डिसइंटीग्रेट करने लगता है, right? So when an element starts disintegrating, that is radioactivity. और उससे जो charged particles निकलते हैं, the charged particles that come out of such elements, they carry huge energy बेटा, बहुत ज्यादा energy. और वो energy can change matter when it passes through, right? So this was done by, the bombs were fathered by a great scientist called Robert Oppenheimer. Robert Oppenheimer is known as the father of nuclear bomb. Yes, we know that a great role was played by Albert Einstein. Unhi ki relativity theory and other theories pe it was done a very it was based. Sir, why Japan does not have nuclear weapons? Japan loves peace. And we'll see about nuclear weapons as well, beta. कितना टाइम लगेगा बेटा? मनीषा यार पढ़ लो ना यार, क्यों मतलब गाइस समय मत देखो. ओके नाउ बायोलॉजिकल पर्सपेक्टिव, आखिरकार ये बायोलॉजी का सेशन है, राइट? सो हाउ डज इट डैमेज द डीएनए? दैट इज अ क्रूशियल क्वेश्चन. एज आई सेड बेटा, द हाईली चार्ज्ड पार्टिकल्स जो आपके न्यूक्लियर बॉम्ब से आते हैं, दे कैन सिंपली ब्रेक द डीएनए इंटू पीसेस. आपको पता है योर डीएनए इज ऑर्गेनाइज्ड एज क्रोमोसोम्स. इफ द क्रोमोसोम्स ब्रेक द जीन्स वुड नॉट बी प्रॉपरली पास्ड ऑन. जीन्स जो है सही तरीके से आगे पास नहीं हो पाएंगी. खुद के बॉडी में भी सर्टेन म्यूटेशंस हो सकते हैं और ये म्यूटेशंस हार्मफुल होते हैं, राइट? दीज म्यूटेशंस वुड प्रोड्यूस वेरी अनडिजायरेबल रिजल्ट. दैट इज व्हाई
इस बॉम्ब के फटने के जस्ट बाद देयर वर अ लॉट ऑफ स्किन बर्न्स, ऑर्गेन बर्न्स, बहुत सारा ऑर्गेन डिग्रेडेशन हैपेंड जस्ट आफ्टर द बॉम्ब ब्लास्ट. रेडिएशन गेव राइज टू कैंसर्स, लुकीमिया, द ब्लड कैंसर बेटा, लुकीमिया का चांसेस बढ़ गए अचानक से बिकॉज ऑफ दिस बॉम्बिंग. ओके, नाउ यू नो अगर डीएनए बदला तो प्रोटीन भी बदलेगा, बिकॉज ये प्रोटीन के कोड्स कहां होते हैं, आपके डीएनए में लिखे होते हैं. आपको ऑलरेडी पता है दिस इज द सेंट्रल डॉगमा ऑफ बायोलॉजी, ऑल कैरेक्टर्स आर कोडेड इन आर डीएनए. अगर डीएनए बदला तो पूरा का पूरा प्रोटीन बनेगा, बदलेगा. यू कैन सी बेटा द बर्न्स, राइट? व्हाट इज दिस? दिस इज बर्न्स. पीपल मेल्टेड अवे एट द स्पॉट, बिल्डिंग्स मेल्टेड अवे एट द स्पॉट वेयर दे स्टूड, राइट? एंड द वर्स्ट थिंग बेटा इज इट कैन परसिस्ट इन द एनवायरमेंट फॉर क्वाइट लॉन्ग, राइट? जरूर रेडियो एक्टिविटी धीरे धीरे घटती ही जाएगी, बट बेटा इट विल परसिस्ट, बहुत समय तक वो रहेगा. देयर वाज अ लॉट डिस्ट्रक्शन ऑफ प्रॉपर्टी. जो फायर स्टॉर्म हिरोशिमा में क्रिएट हुआ, इट डिस्ट्रॉयड 13 किलोमीटर स्क्वायर ऑफ एरिया. 13 किलोमीटर, भाई सोचो 13 किलोमीटर, राइट? इट ऑल गॉट डिस्ट्रॉयड इन सेकेंड्स. 63% ऑफ बिल्डिंग्स ऑफ हिरोशिमा वर कंप्लीटली डिस्ट्रॉयड, राइट? 92% ऑफ द स्ट्रक्चर्स इन द सिटी वर ईदर डिस्ट्रॉयड और डैमेज, है ना? ईदर दे वर डिस्ट्रॉयड और दे वर डैमेज, राइट? सो देयर वाज अ लॉट ऑफ डिस्ट्रक्शन ऑफ प्रॉपर्टी, बट उससे बड़ी बात थी देयर वाज अ लॉट ऑफ डिस्ट्रक्शन ऑफ लिविंग बींग्स. नाउ डू वी वॉन्ट समथिंग लाइक दैट टू बी रिपीटेड? क्या हम चाहते हैं कि ये ऐसा कभी दोबारा हो? डू वी वॉन्ट समथिंग लाइक दैट टू हैपन? नो बेटा, वी डोंट वॉन्ट. That is why nuclear non-proliferation treaty was signed. It was enforced in 1970. 1970 में nuclear non-proliferation treaty signed हुई. क्यों? इसके पहले तक सिर्फ United States के पास nuclear weapons थे. But by 1960s, many countries, especially Russia, के पास भी बहुत सारे nuclear weapons आ चुके थे. World cannot, could not, will never be able to survive another nuclear war. And hence this treaty was extended indefinitely. Indefinitely extend kiya gaya 1995 mein. What are the goals of this treaty? The goals are nuclear minimalization. Matlab, nuclear bombs ya weapons ka istamal kam se kam and disarmament. जो न्यूक्लियर वेपन्स ऑलरेडी हैं हमारे पास, उनको डिसआर्म करने की जरूरत है. ओके, सो यूज ऑफ न्यूक्लियर एनर्जी फॉर ह्यूमन पर्पसेस. नाउ समवन इज आस्किंग, आई थिंक नारायण इज आस्किंग, सर व्हाई इंडिया हैज लेस न्यूक्लियर पार्ट? बिकॉज बेटा वी एज अ नेशन वॉन्ट टू यूज आवर नॉलेज एंड विजडम टूवर्ड्स कंस्ट्रक्टिव एंड्स. हम कुछ अच्छा करना चाहते हैं. न्यूक्लियर एनर्जी में इतनी पावर है दैट वो सिटीज अपॉन सिटीज को बहुत ज्यादा एनर्जी प्रोवाइड कर सकती है, राइट बेटा? सो दैट इज वाई वी डू नॉट यूज न्यूक्लियर एनर्जी टूवर्ड्स मेकिंग न्यूक्लियर मिसाइल्स. रादर देन दैट वी वॉन्ट टू यूज देम फॉर क्रिएटिंग एनर्जी. नाउ 2019 का ये एस्टिमेट है, विच इज अकॉर्डिंग टू द US डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट, द मैक्सिमम नंबर इज Russia 6,490, United States 6,185. India has about 140 nuclear warheads, China about 290. Right? So, beta, this is the number of nuclear weapons that the world has. And you can see, sabse zyada is Russia 6,490. Right? So, beta, this is something that needs to go away. This is something that needs to reduce. And that is actually what people are planning. Right? So, ab hum dekh rahe hain ki kaise hamare nuclear weapons dheere dheere ghatte ja rahe hain. Right? So,
अप्रैल 2010, ये 2017 तक का डेटा है बेटा, बेटा बेटा आप देख रहे हो बाय 2017 द अमाउंट ऑफ न्यूक्लियर वेपन्स हैड डिक्रीज्ड अ लिटिल ओवर 5,000 नाउ. सो ऑल द कंट्रीज अराउंड द वर्ल्ड आर ट्राइंग दिस, दे आर ट्राइंग टू डिक्रीज देयर न्यूक्लियर वेपन्स बिकॉज दे नो कि अगर अगर न्यूक्लियर वेपन्स रहे तो देर विल बी अ वेरी प्लॉजिबल डैमेज, देर विल बी अ वेरी प्लॉजिबल डैमेज टू वर्ल्ड पीस, राइट? सो दैट इज वाई बेटा वी नीड टू वर्क ऑन दिस. ठीक है, चलो लेट्स प्रैक्टिस सम क्वेश्चंस, कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं. आर वी रेडी? इज एवरीवन रेडी बेटा टू प्रैक्टिस सम क्वेश्चंस? गाइस इनवाइट ऑल ऑफ योर फ्रेंड्स, अपने सारे फ्रेंड्स को इनवाइट करो. लेट अस ट्राई टू सॉल्व दिस, राइट? क्या सारे आ चुके हैं? इज एवरीवन हियर? यस. शुड आई शो दी मेंटी कोड? चलो मेंटी कोड इज फ्लैशिंग ऑन योर स्क्रीन. लेट मी रिमूव माई सेल्फ. 890794 बेटा, 890794 इज द कोड फॉर मेंटी. क्विकली साइन अप बेटा, क्विकली, कम ऑन. 890794 ये आपका मेंटी का कोड है बेटा, ये आपका मेंटी का कोड है. कम ऑन बेटा, क्विकली ज्वाइन. कोड इज फ्लैशिंग ऑन योर स्क्रीन. 890794. डन. आहा, ग्रेट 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 ग्रेट. चलो सो लेट्स क्विकली स्टार्ट. सो फर्स्ट क्वेश्चन इज देयर ऑन योर स्क्रीन. पहला क्वेश्चन, हिरोशिमा वॉज बॉम्ब्ड टू एंड. हिरोशिमा को बॉम्ब किस लिए किया गया था? वर्ल्ड वॉर वन, वर्ल्ड वॉर टू, गल्फ वॉर और वियतनाम वॉर. ये बहुत इजी क्वेश्चन हो गया, बहुत ही डायरेक्ट क्वेश्चन हो गया, बट स्टिल आई वॉन्ट ऑल ऑफ यू टू रिमेंबर दिस बेटा, वाई इट वॉज डन. पर्पज क्लियर होना जरूरी है, राइट? चलो सो वाई वॉज हिरोशिमा बॉम्ब आउट? मेंटी कोड बेटा आपके स्क्रीन के जस्ट ऊपर है, ये देखो 890794. 890794, कम ऑन, ज्वाइन अस ऑन मेंटी एंड देन लेट्स प्ले, राइट? कम ऑन गाइस. बेटा डोंट आंसर इन द चैट बॉक्स, आंसर ऑन मेंटी बेटा. आप मेंटी पे आंसर करो, दैट इज बेटर. ठीक है, यस पूनम, ओके सॉरी सस्मित. सो गाइस दैट इज वेरी करेक्ट, वर्ल्ड वॉर टू बेटा. वर्ल्ड, ये 11 लोग वर्ल्ड वॉर वन क्यों सोच रहे हैं बेटा? वर्ल्ड वॉर वन 1920 में लगभग खत्म हो गया था, 1914 से 1919 तक चला था लगभग, राइट? हम वर्ल्ड वॉर टू की बात कर रहे हैं, राइट? वी आर टॉकिंग अबाउट वर्ल्ड वॉर टू. लेट अस सी सबसे ऊपर कौन है. ओह माय गॉड, आई गेट सो मेनी क्रिएटिव नेम्स, कितने सारे क्रिएटिव नेम दिखने को मिलते हैं. हु इज सेंट एल्मो बाय द वे? कोई टेड भी है? ओके ग्रेट. सो आई हैव ईटी बार्निक. हाय बार्निक, अलॉट बहुत समय बाद. स्टिंजलिशियस, ओ माय गॉड, आई डोंट इवन नो व्हाट डज दैट मीन. चलो बेटा अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आते हुए. चलो कम ऑन, क्विकली लॉग ऑन टू मेंटी. गाइस इनवाइट करो यार अपने सारे फ्रेंड्स को. कम ऑन गाइस, इनवाइट ऑल ऑफ योर फ्रेंड्स. नागासाकी वॉज बॉम्ब्ड ऑन, नागासाकी को कब बॉम्ब किया गया था? When was Nagasaki bombed? Come on. August 6th, 9, 12, 15. Guys, you know you should be knowing this. Actually, plan 3 का था. There was supposed to be one more bombing, but उसकी जरूरत ही नहीं पड़ी, right? अरे बेटा मैंने नागासाकी का पूछा, हिरोशिमा का थोड़ी ना पूछा. गाइज कंफ्यूज ना मत होना, गाइज डोंट गेट कंफ्यूज. आई एम आस्किंग अबाउट नागासाकी, आई एम नॉट आस्किंग अबाउट हिरोशिमा, राइट? तो बेटा कंफ्यूज मत होना, ठीक है? थर्ड बॉम्बिंग हुई नहीं बेटा, थर्ड बॉम्बिंग हुई ही नहीं, उसकी जरूरत नहीं पड़ेगी बेटा. लीडर बोर्ड पे आ जाएगा वो. ओके सो वेरी करेक्ट, अगस्त 9 को नागासाकी की बॉम्बिंग हुई थी. ओके लेट अस सी कितने लोगों ने सही आंसर किया. ओ मानसी, मानसी इज हियर, वेल डन मानसी. सो मानसी, अर्पण, हिटलर. ओ माय गॉड, हिटलर कौन है भाई? बार्निक इज ऑन द टॉप अगेन. अयाज, विनय,
ओके बुलबुल एंड देन वेनेला प्रगति एंड क्रेश. वेल डन बेटा, वेल डन. चलो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर. न्यूक्लियर डिसआर्ममेंट इज प्रपोज्ड बाय, बेटा इट्स नॉट SST, हिरोशिमा एंड न्यूक्लियर बॉम्बिंग्स. रेडिएशन को हम बायो में भी पढ़ते हैं. आपका लास्ट क्वेश्चन वही होगा. एक्चुअली पता है बहुत सारे रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स का हम मेडिसिन में भी इस्तेमाल करते हैं. फॉर एग्जाम्पल, अगर आप किडनी किडनी टेस्ट कराते हो, कभी काल एक आयोडीन, एक रेडियो एक्टिव आयोडीन आपको पंच किया जाता है. आपको पता है फॉर डेटिंग ऑफ फॉसिल्स, फॉसिल्स की एज पता लगाने के लिए आप कार्बन डेटिंग का इस्तेमाल करते हो. तो बेटा साइंस में भी रेडियो एक्टिविटी का बहुत बड़ा इस्तेमाल है, स्पेशली इन बायोलॉजी. हम फॉसिल फ्यूज सॉरी फॉसिल्स की एज पता लगाने के लिए, किसी ऑर्गेन के फंक्शन के लिए कभी काल हम रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स का इस्तेमाल करते हैं. ओके लेट मी सी. सर वेयर वॉज थर्ड बॉम्बिंग सपोज टू, बेटा इन इन यूएस इट सेल्फ, सॉरी इन जापान इट सेल्फ, के से एक जगह है. दैट वॉज सी एक्चुअली पता है नागासाकी वॉज द थर्ड ऑप्शन. द सेकेंड ऑप्शन वॉज को के से समथिंग था, बट बिकॉज ऑफ द वेदर डिस्टर्बेंस इट वॉज नागासाकी वॉज सेलेक्टेड. सो वेरी गुड बेटा. क्योटो प्रोटोकॉल एंड मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल आर देयर फॉर CO2 एंड अदर ODS. पेरिस एग्रीमेंट इज जस्ट टू फाइट आपका ग्लोबल हाउस गैसेस, सॉरी ग्रीन हाउस गैसेस. नॉन पॉलिफ्रेशन ट्रीटी वॉज फॉर न्यूक्लियर डिसआर्ममेंट. ठीक है. सो जय सूर्या का भाई. ओ माई गॉड बेटा, इतने क्रिएटिव नाम कहां से लेकर आते हो बेटा. एक बात ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस, योर आइडेंटिटी शुड बी योर्स, किसी का किसी की नहीं. राइट, यू शुड बी योर आइडेंटिटी, नॉट एनी वन एल्स. राइट, सो किसी का फ्रेंड होना, बेस्ट फ्रेंड होना, इज दैट इज नॉट योर आइडेंटिटी. इट्स योर डीड्स दैट आर योर आइडेंटिटी. नहीं, क्योटो नहीं थी बेटा. इट्स अ वेरी जम्बलिंग नेम. ओके चलो. लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स ऑफ न्यूक्लियर बॉम्ब डज नॉट इंक्लूड म्यूटेशंस, रिसर्ज ऑफ रेडिएशंस, एबनॉर्मल वाइल्ड लाइफ. कम ऑन, सोच कर जवाब देना, बहुत इजी क्वेश्चन ही है. लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स ऑफ न्यूक्लियर बॉम्ब किन चीजों को इंक्लूड नहीं करता. सर विल यू नॉट टीच टुडे ऑन गोप्रेप? हाँ, आई हैव क्लासेस देयर एज वेल. आई हैव क्लासेस इन 5 एंड आई थिंक 6:30 एंड देन 8. शुक्रिया आकाश, शुक्रिया. चलो वी आर गेटिंग ऑप्शंस ट्वाइस. ओ माय गॉड, मेंटी को ऐसा क्या हो गया? कम ऑन गाइस. सो लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स ऑफ न्यूक्लियर बॉम्ब्स डज नॉट इंक्लूड रिसर्ज ऑफ रेडिएशन. बेटा बेटा न्यूक्लियर रेडियो एक्टिविटी के कारण जो न्यूक्लियर रेडिएशंस निकलते हैं उनसे म्यूटेशंस होते हैं, विच इज वेरी वेरी करेक्ट. वाइल्ड लाइफ पे भी उतना ही असर पड़ेगा. अगर आप न्यूज फॉलो करते हो तो शर्नोबिल का नाम आप लोगों ने सुना है, दी शर्नोबिल एक्सीडेंट जो यूक्रेन रशिया में हुआ था, एक्चुअली उस समय सोवियत यूनियन बुलाते थे. तो वहां पे देयर वाज अ न्यूक्लियर रिएक्टर जिसको इलेक्ट्रिसिटी के लिए इस्तेमाल किया जाता था. वन ऑफ द न्यूक्लियर रिएक्टर्स ब्लू अप. ओके एंड उसके बाद देयर इज अ लॉट देयर वाज अ लॉट ऑफ रिलीज ऑफ रेडिएशन. नाउ अमंग दैट एनवायरमेंट सर्टेन प्लांट्स एंड सर्टेन फंजाई हैव डेवलप्ड टॉलरेंस टुवर्ड्स रेडिएशन. वो रेडिएशन के अगेंस्ट टॉलरेंस उनमें बन गया. इनफैक्ट अभी एक पर्टिकुलर फंगस के पे रिसर्च चल रहा है. वी आर प्लानिंग टू शील्ड आवर एस्ट्रोनॉट्स ऑन द ISS, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे जो हमारे एस्ट्रोनॉट जाते हैं उन पे रेडिएशन का खतरा बहुत होता है. स्पेस में देयर इज प्लेंटी ऑफ रेडिएशन. तो उस रेडिएशन के लिए से प्रिवेंट करने के लिए राइट नाउ प्लानिंग चल रही है कि उस फंजाई को लेकर जाया जाए. एंड दैट फंजाई कैन अब्सॉर्ब अ लॉट ऑफ रेडिएशन. इसका एक्चुअली में एक्सपेरिमेंट हो भी चुका है. एक थिन लेयर ऑफ फंजाई को ISS पर लेकर गए और पाया गया कि वो जो थिन लेयर था
वो काफी रेडिएशन अब्जॉर्ब कर पाया, और अब उसके ऊपर आगे और भी बात होगी, सोचो। सो रिसर्च ऑफ रेडिएशन इज नॉट पॉसिबल बिकॉज जो आपका रेडियो एक्टिविटी होगा वो धीरे धीरे डिक्रीज ही होगा, वो इंक्रीज नहीं हो सकता। ओके, आई गेस समवन फ्रॉम ऑफ द नेम निर्भय सर इज हियर। ग्रेट ग्रेट ग्रेट, ओके दैट्स कूल। सो Onions also absorb radiation to some extent. If put to good use, radioactive substances can help us with. अगर रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस का इस्तेमाल करना चाहें तो वो किन किन चीजों में हमारी मदद कर सकता है? इलेक्ट्रिसिटी में, मेडिसिन में, स्टडी ऑफ फॉसिल्स में, या सारे में? कम ऑन बेटा, सोच समझ के, जल्दीबाजी नहीं, हड़बड़ी में गड़बड़ी नहीं करना। कम ऑन गाइस, इफ पुट टू गुड यूज रेडियो एक्टिव सब्सटेंसेस कैन हेल्प अस विथ विच ऑफ द फॉलोइंग? सर इलेक्ट्रिसिटी में कैसे? अब पहले आंसर करो फिर मैं बताऊंगा, अभी थोड़ी ना बता रहा हूं मैं। कम ऑन गाइस, हाँ टाइम्स अप ऑलमोस्ट, एंड यस। सो बेटा द करेक्ट आंसर इज ऑल ऑफ द अबव। नाउ आई वुड वॉन्ट टू एक्सप्लेन दिस अ लिटिल बिट, क्योंकि आप शायद इसके बारे में उतना ज्यादा नहीं जानते हो। सो गाइज, मेडिसिन में स्पेशली अगर हम मेडिसिन की बात करें तो आयोडीन का इस्तेमाल होता है, थोड़ा बहुत कोबाल्ट का भी इस्तेमाल होता है टू ट्रीट कैंसर्स। कैंसर्स को ट्रीट करने के लिए कोबाल्ट और आयोडीन दोनों का इस्तेमाल होता है। आयोडीन का इस्तेमाल डिटेक्शन के लिए भी होता है, ऑर्गेन फंक्शन टेस्ट जब कराते हैं, जैसे KFT किडनी फंक्शन टेस्ट कराने में, कुछ एडवांस लेवल्स में आप आयोडीन का इस्तेमाल करते हो, ठीक है। फॉसिल्स में कार्बन C14 का इस्तेमाल किया जाता है। C14 से आप पता लगा सकते हो कि फॉसिल की एज क्या है। जैसे हम बोलते हैं ना कि प्लांट का इवोल्यूशन 450 मिलियन साल पहले हुआ होगा, कैसे पता? रेडियो एक्टिव आइसोटोप से पता। इलेक्ट्रिसिटी, बेटा जो न्यूक्लियर रिएक्टर्स हमने बनाए हैं उन न्यूक्लियर रिएक्टर्स से, बेटा फंडा सिंपल है, देयर विल बी अ लॉट ऑफ हीट। हीट का इस्तेमाल हम करते हैं स्टीम को जनरेट करने में, स्टीम टर्बाइन को रोटेट करता है, टर्बाइन में फिट होते हैं मैग्नेट्स, मैग्नेट्स के रोटेशन से बनती है इलेक्ट्रिसिटी। ये आपके निर्भय सर आपको बहुत डिटेल में बताएंगे, व्हेन यू विल बी टॉकिंग अबाउट दी सोर्सेज ऑफ एनर्जी तब वो डिटेल में बताने वाले हैं, राइट। सो ऑल ऑफ दी अबव, एक्चुअली में इन सभी चीजों में आप रेडियो एक्टिविटी का अच्छा इस्तेमाल कर सकते हो। यू कैन यूज ऑल ऑफ दिस इन द गुड इस्तेमाल ऑफ रेडियो एक्टिविटी। लेट अस सी कितने लोगों ने सही आंसर किया, और मुझे अब स्क्रीन से हट जाना चाहिए। सो अर्पण, मानसी, शिवम, बुलबुल, थॉमस, श्रवण, मिनी, ओके। सो अर्पण इज द विनर ऑफ द गेम, वेल डन, दैट इज रियली कूल अर्पण, बहुत अच्छा बचा। मयंक बेटा मेंटी जस्ट अभी अभी खत्म हुआ, आपके क्वेश्चंस अब खत्म हो चुके हैं। सो गाइज यू नो फॉर ऑल ऑफ यू बिकॉज यू पीपल हैव डिमांडेड अस, तो बेटा हम वी आर हियर विद द सेकेंड बैच ऑफ गियर अप। सीबीएसई ने आपको पता है अभी अभी सिलेबस रिवाइज किया है, टू हेल्प यू प्रिपेयर फॉर इट वी हैव ब्रॉट अनदर ईयर लॉन्ग कोर्स जिसका सेकेंड बैच शुरुआत से आप पढ़ोगे, इंग्लिश, मैथ्स, साइंस एंड सोशल साइंस। बेटा सोशल साइंस एंड इंग्लिश आर आर यूनिक पॉइंट्स, दिस इज समथिंग दैट यू गेट विथ अस ओनली, राइट। एनटीएससी स्कॉलर्स इज स्पेशल 4 महीने का क्रैश कोर्स जो हम अपने एनटीएससी एस्पिरेंट्स के लिए लेकर आए हैं। मेनी ऑफ यू आर वेरी मच टूवर्ड्स एनटीएससी, राइट। सो फॉर देम वी हैव ब्रॉट दिस कोर्स, एंड एज यूजुअल वी अंडरस्टैंड कि शायद लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट इज नॉट वेरी इंटाइसिंग फॉर यू। सो बेटा जस्ट टू सो दैट यू कैन गेट अ टेस्ट ऑफ वॉट आवर ईयर लॉन्ग कोर्सेज आर लाइक, वी हैव ब्रॉट अ मिनी कोर्स बाय आवर ओन अवी सर, हु हैज मोर देन 4 एक्सपीरियंस ऑफ टीचिंग। He will be teaching you quadratic equations.
Just for rupees 99, you can get access to these courses. Beta mini course is 5 days now. Gear up ke charges, beta, you can reach us at the following numbers: support@goprep.co or 8595929100. You can reach us here on email or on our email ID or number. They will call back and they will explain you all the ways and charges that is there. ओके तो बेटा गियर अप के चार्जेस खुशी आपके इस ईमेल आईडी पे आप करो, यू विल बी एबल टू सी, और यू कैन डायरेक्टली डाउनलोड आवर ऐप. आप हमारा ऐप डाउनलोड कर सकते हो, उस ऐप पे भी आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी. राइट, सो गाइस सब्सक्राइब टू आवर चैनल टू नो मोर एंड स्टे अपडेटेड अबाउट ऑल ऑफ दिस. ठीक है, चलो गाइज, बाय बाय, टेक केयर, डू वेल, आई विल बी सून विथ यू, बट तब तक के लिए बाय बाय, डू वेल. Right?